गैप एंड फिटमेंट का वर्ट्यूस में इतना इशू है। आप देखिए ये आवाज़, ये गियर नोब है, इसके भी बीच में गैप है, अभी तक प्रॉपर फिट नहीं है। कई बार कंप्लेन कर चुका हूँ बट नहीं हो रही। ये रियर एयर वेंट है। आप इसकी पेंटिंग क्वालिटी देखिए, जो ऑर्नामेंट के ऊपर पेंटिंग हुई है ये उड़ चुका है। ये स्विच, रूफ लैम्प की स्विचेस हैं जो अभी लूज़ हैं और इतना ज़्यादा रेटल नॉइस है वर्ट्यूस में। ये गियर हैंड ब्रेक के नीचे जो कवर है वो जस्ट रखा हुआ है, उसमें फिटमेंट नहीं कर सकते आप। आप सिंपली इसको उठा के निकाल सकते हो।